तो गाइस मेरे पास अभी DJI का एक्शन कैमरा है और बोया का माइक, और दोनों अटैच करते हैं हेलमेट में, और आज का इसका साउंड क्वालिटी चेक करते हैं। तो गाइस रिकॉर्डिंग हो रहा है, तो मैं ये चेक करने आया था आज। ये मेरा गाड़ी स्कूटी, ये DJI का एक्शन कैमरा लिया था मैंने, और बोया का माइक। तो राइडिंग करने के लिए एक्चुअली क्या मैं जा रहा हूँ, प्रयागराज जा रहा हूँ। तो मैंने बाइक भी बुक कर दिया है, तो ये बाइक में हेलमेट में लगाने के लिए ये DJI का एक्शन कैमरा लिया और माइक लिया। तो ये चेक करने के लिए आज मैं आया हूँ गाइस, तो इसलिए आज मैं चेक कर रहा हूँ। वैसे मैं जा रहा हूँ वहाँ को गाइस, सिंगल हो अकेला हो, कोई यार साथ आया तो अच्छी बात है यार, क्योंकि इतना लंबा रास्ता मैं अकेला हूँ, और कोई आना रहेगा तो मैं उसको अकेला रहेगा। तो गाइस मुझे कमेंट में लिखना, मैं कांटेक्ट करूंगा और साथ में चलेंगे अपन। हाँ सर, अंडा देना, अंडा पाव भी चाहिए। अंडा चाहिए 12 और पाव चाहिए 21। दादा पहचान लिया मेरे किसने? अंडा 12। चलो बस अरा, ये मेरा मोमोज का शॉप है, देख सकते। अब यहाँ की पनीर लेता हूँ। तो गैस वीडियो क्वालिटी और ऑडियो क्वालिटी कैसा आता है प्लीज कमेंट करके बताना। कैमरा निकाल देता है यार, लोग पहचान वाले मजाक उड़ाते हैं सब लोग। चलो गाइस आज के लिए इतना है।